नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल आशी टेक में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Realme 2 Pro के बारे में, जिसकी हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। तो दोस्तों हमारी वीडियो को पूरा देखें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आप आगे आने वाली वीडियो को सबसे पहले देखें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ कर दे दोस्तों, हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट भी करें और सजेशन भी दें वीडियो को कैसे बनाएं और क्या क्या करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों करते हैं अनबॉक्स हम Redmi 2 Pro को। तो दोस्तों इसकी सील मैंने पहले से काट के रखी हुई है। ये निकलता है आपका डब्बा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर इसमें मेंशन किया हुआ है जो इसका कैमरा और वगैरह वगैरह, इसमें मैन्युफैक्चर डेट और जो इसकी बैटरी 3500 mAh है और स्क्रीन साइज़ का 6.3 इंच है और जो इसकी प्राइस है 14,990 रुपये लिखी गई है। 16+2 मेगापिक्सल का बैक कैमरा है और 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। जो इसका कलर है वो आपको यहाँ नहीं बताया गया है, तो कलर हम यहाँ पे बताया गया है। तो इसका जो कलर है ये लिखा हुआ है ब्लू ओशन। और जो मेड इन इंडिया है, जो इसका चार्जर है दोस्तों, इसका फास्ट चार्जर नहीं मिलता है, इसमें मिलती है आपको 5 वोल्ट 2 एम्पियर का चार्जर। तो जो दोस्तों इसकी SR वैल्यू है हेड की, वो जो है इसमें 1.280 है और जो बॉडी की है 0.831 है। तो दोस्तों मेड इन इंडिया है, तो ब्लू ओशन कलर है Realme 2 Pro। दोस्तों सबसे पहले आपको मिलता है ये, इसमें कुछ अंदर गाइड मिलती है। तो दोस्तों ये है आपका फ़ोन, इसको हम साइड में रखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले कुछ इसके क्विक स्टार्ट गाइड और Realme का इंफॉर्मेशन गाइड वगैरह, इसमें वारंटी कार्ड वगैरह सिस्टम होगा दोस्तों। और जो इसमें मिलती है हमें एक केस, जो कि काफ़ी अच्छी बात है इस प्राइस रेंज की सेगमेंट में। दोस्तों काफ़ी अच्छी केस है, थोड़ी मोटी लगती है दोस्तों, बाकी बहुत ही अच्छी क्वालिटी की लगती है। तो दोस्तों ले आते हैं फ़ोन को, जो कि मैंने पहले से बूट करके रखा हुआ है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा फ़ोन है और जो लुक है ये देखिए दोस्तों, इसमें मिलता है हमें एक 3.5 mm का जैक और माइक और जो है USB to Type V चार्जिंग पोर्ट और स्पीकर। और जो यहाँ पर मिलता है हमें दोस्तों सेकेंडरी माइक, यहाँ पर पीछे मिलता है हमें फिंगरप्रिंट सेंसर और जो है 16+2 मेगापिक्सल का कैमरा और जो है LED लाइट मिलती है, फ्लैश लाइट। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा है बीच में रखा हुआ 16 मेगापिक्सल का कैमरा। तो दोस्तों इसमें हमें सिम इजेक्टर, ये है हमारी सिम इजेक्टर टूल। तो बताते हैं आपको इसमें कैसी सिम और कार्ड का क्या फंडा है। तो दोस्तों ये देखिए बहुत ही अच्छी बात है, जिसमें कि आपको ट्रिपल स्लॉट मिलता है, मेमोरी कार्ड के लिए अलग से स्लॉट मिलता है, जो कि अच्छी बात है। दोस्तों करते हैं इसकी बात। दोस्तों इसकी जो लुक है बहुत अच्छी है। पीछे जो आपको मिलता है पॉलीकार्बोनेट मिलता है, जो कि ग्लास फिनिश के साथ आता है। जो फ्रंट में है आपके, इसमें 3 जो गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन दी गई है। तो दोस्तों इसका जो लॉक है वो काफ़ी एक्यूरेट है। ये देखिए दोस्तों, फिंगरप्रिंट, ये टच और अनलॉक, टच अनलॉक, टच अनलॉक। और काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों, जो इसका फेस है इसका जो फेस अनलॉक है वो भी काफ़ी अच्छा है दोस्तों, मैंने ट्राई किया है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, जैसे लॉक का बटन दबाया ये अनलॉक, ये अनलॉक। दोस्तों बहुत ही जल्द से। तो दोस्तों बताना ये फ़ोन आपको कैसा लगा और कमेंट में भी बताना कैसा लगा। तो हम आपको ले आएंगे 3 महीने बाद एक आपको सरप्राइज़। तो दोस्तों अगर आप हमारे होते हैं 10K सब्सक्राइबर और हमें मिलते हैं 2.5 लाख
व्यूज़, तो हम दोस्तों इस फ़ोन को किसी एक में शेयर करेंगे जो कि आप में से कोई मेरा सब्सक्राइबर होगा। तो दोस्तों 3 महीने तक इसमें जो है 10K सब्सक्राइबर और जो है 2.5 लाख व्यूज़ होने चाहिए। तो दोस्तों हमारे चैनल को सपोर्ट करें और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और वीडियो को कमेंट करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ मिलते हैं नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।